भारत सरकार द्वारा पुरानी गाड़ियों की नई पॉलिसी आ चुकी है। यदि आपकी डीजल गाड़ी 10 साल से ऊपर हो चुकी है और पेट्रोल गाड़ी 15 साल से ऊपर हो चुकी है तो आपको इसको फिटनेस सर्टिफिकेट करवाना अनिवार्य हो चुका है। इसके लिए आपको आरटीओ विजिट कर लेना है, वहाँ पर रिटेस्ट का फीस जमा करके अपना फिटनेस सर्टिफिकेट रिन्यू करवा लीजिएगा। और दूसरा ऑप्शन है दोस्तों, इसको आप स्क्रैप भी करवा सकते हैं। स्क्रैप करवाने पर आपको सरकार द्वारा सर्टिफिकेट भी दिया जा रहा है। इसके अंतर्गत कुछ राज्यों में सरकार द्वारा छूट भी दिया जा रहा है। कुछ राज्यों में 10 से 15 हजार का इंसेंटिव भी मिल रहा है।